हाय। आज का टॉपिक है ब्रोकन रिलेशनशिप को कैसे यूनाइट कर सकते हैं। एंड एक आदमी के थ्रू वन पर्सन एक आदमी के थ्रू से कर सकते हैं क्या? सो इसके बारे में मैं बोलना चाहता हूं। एंड इनफैक्ट ये वीडियो क्रिएट करने का मतलब मेन रीजन, मैं बहुत सारे ब्रोकन रिलेशनशिप देखा हूं एंड मुझे बहुत दुख हुआ कि क्योंकि उस रिलेशनशिप के वजह से, उनका रिलेशनशिप के वजह से, ब्रोकन रिलेशनशिप के वजह से आज बहुत सारे यूथ गलत रास्ते पे जा रहा है। ओके, इनफैक्ट ड्रग्स पे जा रहा है या उनका पढ़ाई में मतलब ध्यान नहीं देते और कुछ इलीगल रिलेशनशिप में चला जाता है। तो मैं सोचा कि क्यों ना मैं इसके बारे में एक वीडियो बनाऊं एंड बहुत लोगों को शेयर करूं। इट इज़ पॉसिबल टू गेट यूनाइटेड। आप यूनाइट कर सकते हैं अगर कोई भी ब्रोकन रिलेशनशिप। ओके, आई एम टॉकिंग अबाउट प्योरली ऑन मैरिज। ओके, मैरिज कपल्स, तो उसको क्या हम यूनिट कर सकते हैं क्या? इट्स 100% पॉसिबल। एंड ये वीडियो में जाने से पहले एक चीज मैं डिस्कस करना चाहता हूँ कि आई एम नॉट अ मैरिज काउंसलर। मैं मैरिज काउंसलर नहीं हूँ, मैं एक बिजनेस कोच हूँ एंड प्योरली ऑन माइंड पावर। तो मैं बहुत सारे बिजनेस लोगों से जब बात कर रहे थे, उनका बिजनेस का डाउनफॉल, उनका बिजनेस में सक्सेस क्यों नहीं देखा, क्योंकि उनका रिलेशनशिप में कुछ प्रॉब्लम्स देखा, उनका रिलेशनशिप, उनका मैरिज में कुछ प्रॉब्लम्स देखा एंड उसके वजह से उनका बिजनेस भी इफेक्ट हुआ। तो मैंने सोचा ठीक है, क्यों ना उसको रेक्टिफाई करेंगे। बहुत सारे रिलेशनशिप में रेक्टिफाई किया 10 साल में मैं कर रहा हूँ एंड दुनिया में किसी भी कोने में भी बहुत सारे लोग मुझे कॉन्टेक्ट कर रहा है दुनिया में एंड मैक्सिमम लोगों को रिलेशनशिप में यूनाइट किया। ओके, आई कैन जस्ट से 10 साल में गॉड्स ग्रेस कोई रिजेक्टेड केस, कोई रिपीट केस नहीं है। Whatever case I take, I do it in a very different way and purely through mind power के थ्रू करते हैं। तो इसमें मैंने सोचा कि क्यों ना मैं एक वीडियो मैं रिलीज करूं सो दैट ये वीडियो बहुत सारे लोगों को एटलीस्ट इंफॉर्मेशन तक पहुंचेगा एंड कोई भी अगर स्ट्रगल कर रहा है, कोई उनका रिलेशनशिप को पैचअप करने के लिए कोई स्ट्रगल कर रहा है, तो दिस वीडियो कैन हेल्प देम आउट। वेरी रिसेंटली मेरा लड़का जो 17 ईयर्स का है, वो जो कॉलेज कर रहा है, तो अचानक एक दिन मुझे आकर पूछने लगा कि डैडी आप झगड़ा क्यों करते हैं मम्मी से, झगड़ा क्यों नहीं कर रहे हैं मम्मी से? मैंने बोला ऐसा क्यों पूछ रहा है? नहीं, मैं देखा कि मेरा जो फ्रेंड्स है, मेरा जो क्लासमेट्स है, उन जब भी वो बात करता है वो सभी बोलता है कि मेरा मम्मी पापा का कुछ झगड़ा हो रहा है और उसकी वजह से मुझे ब्रेकफास्ट नहीं मिला, नहीं मुझे लंच नहीं मिला और मुझे घर जाने के लिए मन नहीं कर रहा है एंड कुछ गलत रास्ते पे वो लोग जा रहा है, मैं उनका पढ़ाई में वो ध्यान नहीं दे रहा है। तो मगर मैं हमारा घर में जब देखूंगा तो एवरीथिंग इज परफेक्ट, आपका रिलेशनशिप बहुत अच्छा है, मम्मी और आपका रिलेशनशिप बहुत अच्छा है। तो मुझे एक डाउट आने लगा, तो आप झगड़ा क्यों नहीं करते? मैंने बोला नहीं होता है, बिकॉज वी अंडरस्टैंड ईच अदर। ओके, सो मैं सोचा कि क्यों ना टिप्स शेयर करूं, सो हाउ टू बिल्ड अ ब्यूटीफुल रिलेशनशिप। ओके, सो पहली चीज मैं बोलना चाहता हूं कि जो मैरिज जो है, इट्स अ बॉन्ड। ओके, इट्स अ गॉड्स प्लान। ओके, आप लव मैरिज किया होगा या अरेंज मैरिज किया होगा, दैट्स अ डिफरेंट इशू, बट आफ्टर मैरिज के बाद, शादी के बाद, इट इज प्योरली गॉड्स प्लान। एंड जब मैरिज का मतलब मेरा व्यू पॉइंट से, इट इज टू बॉडीज बिकमिंग वन बॉडी। ओके, दो शरीर एक ही शरीर में हो जाता है, दिस इज मैरिज। सो देयर इज नो मोर डिफरेंस, इसमें डिफरेंस ही नहीं है कि मैं क्या वो हस्बैंड है, मेरी वाइफ। इट इज नॉट टू पीपल, इट इज वन पर्सन इन वन बॉडी। ओके, दैट्स अ मैरिज। ओके, दैट्स अ लव। सो इधर क्या होता है कि इट इज बियॉन्ड माई फ्रेंडशिप। ओके, इट्स बियॉन्ड माई रिलेशनशिप विथ माई पेरेंट्स, उससे दूर है ये, इट्स कंप्लीटली डिफरेंट। माई वाइफ और माई हस्बैंड इज मोर देन माई फ्रेंड, माई वाइफ और माई हस्बैंड इज मोर देन माई पेरेंट्स। जब तक वो अंडरस्टैंडिंग नहीं है, आपका वो बॉन्डेज नहीं होगा। एंड सेकंड थिंग, वो कंप्लीट सरेंडरेंस होना चाहिए, कंप्लीट सरेंडरेंस। उसमें कोई ईगो एस्पेक्ट नहीं आना चाहिए कि मैं बड़ा हूं, मैं छोटा हूं, मैं ये करता हूं, मैं वो करता हूं। दैट कैन नॉट कम इन दिस रिलेशनशिप। ओके, ये रिलेशनशिप में नहीं हुई है, क्योंकि आजकल बोथ हस्बैंड वाइफ दोनों काम करते हैं and both are making money, a lot of money, but what happens is we don't spend quality time.
एंड सेकंड थिंग इज लाइक वी हमारा एक ईगो क्लैश होता है, नहीं मैं ये काम करूंगा, मैं वो काम आपको करना पड़ेगा, वो सही नहीं होना चाहिए. इट्स प्योरली लव, अनकंडीशनल लव. कोई लव में क्या होता है, इट्स नॉट लाइक ट्रेडिंग, मैं इतने बार लव किया आपको तो आपको भी इतने बार लव करना पड़ेगा. नो, दैट डजंट कम इन दिस रिलेशनशिप. क्योंकि एंड सेकंड थिंग व्हिच इज आई वांट टू स्ट्रेस हियर इज, जो हम कर रहे हैं ना, हमारा जो किड्स है वो हमको इमिटेट करते हैं, दे इमिटेट अस. जो भी हम करते हैं, सो इट इज गोइंग टू रिफ्लेक्ट द नेक्स्ट जनरेशन. And we should be very very careful in what we are doing. Okay, so and second thing is initially, I mean not only initially, in any point of time, कभी भी अगर कुछ differences होता है तो maximum public क्या करते हैं, the mistakes what people do is immediately हम क्या करते हैं, हमारे पापा मम्मा को जगह शेयर कर देते हैं, मेरा हस्बैंड ऐसा है, मेरा वाइफ ऐसा है, नहीं तो हमारा दोस्त के पास ही शेयर कर देते हैं. आई एम सॉरी, फॉर मी इट इज लाइक नो, एज आई सेड, हम दोनों एक बॉडी है, वी आर लाइक वन बॉडी. ओके, अगर मैं किसी मेरा वाइफ के बारे में किसी को शेयर, आई मीन आई एम गोइंग शेयरिंग टू माय पेरेंट्स और टू माय फ्रेंड्स, इज लाइक आई एम गोइंग नेकेड इन फ्रंट ऑफ देम, उनके सामने मैं नंगा हो रहा हूँ. आई कांट बी लाइक दैट ना, क्योंकि बिकॉज इफ आई एम शेयरिंग अबाउट माय वाइफ, आई एम मेकिंग अ नेकेड इन फ्रंट ऑफ माय पेरेंट्स. इनफैक्ट आई गो नेकेड इन फ्रंट ऑफ माय पेरेंट्स और माय फ्रेंड्स. एंड सेकंड थिंग इज, वो लोग सही आदमी नहीं है एडवाइस देने के लिए. ओके, व्हाटएवर इट इज, जो भी है, ट्राई टू रिजॉल्व विद इन अस. We'll try to resolve within us. And second thing is, it takes time. Time लगता है relationship में, time लगता है to understand each other. Okay. And second thing, I mean और एक चीज मैं बोलना चाहता हूँ कि अगर आपने कुछ गलती कर लिया, be ready to ask for sorry, because you're not asking sorry to somebody. आप किसी और के साथ sorry नहीं कर रहे, मांग रहे. You're asking sorry to yourself. Because one thing which I see, it's a different relationship. Okay. एक दिन आपका मम्मी नहीं रहेगा, आपका पापा नहीं रहेगा, आपका फ्रेंड्स नहीं रहेगा, मगर आपका जो लाइफ पार्टनर वो रहेगी और वो रहेगा. ओके, सो दैट्स अ डिफरेंट बॉन्ड. ओके, दैट्स अ डिफरेंट बॉन्ड. और कुछ लोग बोलते हैं मैं भगवान को प्यार करता हूं, मगर मेरा हस्बैंड या मेरा वाइफ को प्यार नहीं करूंगा. इट्स एक्चुअली चीटिंग. जो आदमी को आप देखते नहीं है, मतलब भगवान को आप देखते नहीं है, उनको प्यार करते हैं, मगर जो आपको देखते हैं, जिसको देखते हैं आप, उसको प्यार नहीं करते. ये लिटरली चीटिंग. ठीक है, अगर आपको रियली भगवान, जो बोलते हैं भगवान को प्यार करते हैं, लव द पीपल नेक्स्ट टू यू फर्स्ट. ठीक है, तो इसमें क्या होता है कि देयर कुड बी सम डिफरेंसेस, एंड दिस इज वेयर वी सीन, अगर गलती से कुछ हो गया, कुछ डिफरेंसेस हो गया एंड वी डोंट नो हाउ टू रिजॉल्व इट, इसी में हम आते हैं. क्योंकि मेरा प्रोग्राम कुछ अलग है एंड इसमें कुछ एडवाइस और लेक्चर नहीं है. मतलब हम हमारा पार्टनर को एडवाइस नहीं देते, लेक्चर नहीं देते, और ये करना वो नहीं करना, वैसे कुछ नहीं करते. इनफैक्ट कुछ ऐसे, यस आई डू अंडरस्टैंड, देयर आर सम, आई मीन कुछ चैलेंजेस होता है लाइफ पार्टनर में, कुछ भी गलती हो सकता है, एंड इट कुड बी सम एक्सट्रीम्स आल्सो, बट कैन इट बी चेंज हो सकता है क्या? 100% यस. एंड ब्यूटी इज विदाउट इवन स्पीकिंग, मतलब उनको समझाना, आपको समझाने की जरूरत भी नहीं है अपने लाइफ पार्टनर को, ये करो वो करो, वो मत करो, ये मत, कुछ भी करना. आपको दिमाग को प्रोग्राम करने से आपका लाइफ पार्टनर चेंज हो सकता है. इंटरेस्टिंग, दैट्स माय प्रोग्राम. ओके, वही मेरा प्रोग्राम. एंड द ब्यूटी इज, मैं ये प्रोग्राम कंप्लीटली ऑनलाइन करता हूं, और दुनिया में किसी भी कोने में रहिए आप, यू कैन रीच आउट एंड माय नंबर्स आर हियर. ओके, मैं कुछ टेस्टिमनी शेयर करना चाहता हूं. एक लेडी जो मैरिज काउंसलिंग में थी, वो मुझे अप्रोच किया और बोला कि आपको मैं आपका वीडियोस में देखा हूँ, और आपको मैं आपका वेबसाइट में देखा हूँ, एंड कुछ हेल्प चाहिए मुझे. मैंने क्यों, क्या? तो वो बोले कि मेरा एक कस्टमर है, इनफैक्ट एक कपल है, वो कम से कम 7 साल से सेपरेटेड है, सेपरेट फॉर 7 years, और वो फाइनल जजमेंट पे जा रहा है. अभी 3-4 दिन के बाद फाइनल जजमेंट हो रहा है उनका. तो आप उनको यूनाइट कर सकते हैं क्या? क्योंकि मैं बहुत बार ट्राई कर लिया, मुझसे नहीं हुआ. मैंने बोला 100% आई कैन डू इट. तो मैंने वो चैलेंजिंग केस लिया. पहला दिन मैं उसका हस्बैंड से बात किया, आई स्पोक टू द गाय. बात करके उनका जो प्रॉब्लम है उनको दिमाग से कंप्लीटली दूर कर दिया. एंड बंदा मुझे बहुत खुशी से बात किया, बोला कि सर आपसे बात करने के बाद मुझे ये उम्मीद आ रहा कि मेरा वाइफ और मेरा जो बेटी है मेरे साथ आ जाएगी, एंड आई विल बी यूनाइटेड. बट अगर ये जो केस मेरा वाइफ के फेवर में तो आ गया, तो एक्चुअली आई वाज प्लानिंग टू कमिट सुसाइड. मगर आपसे मिलने के बाद आई फील 100% हैप्पी, सैटिस्फाइड दैट आई विल गेट माय वाइफ. ओके, एंड अगला दिन मैं सेम काउंसलिंग लेडी को बुलाया, उनको फोन करके पूछा कैन आई स्पीक टू द गर्ल आल्सो, बिकॉज टाइम वाज क्रूशियल. टाइम बहुत सिर्फ 3 दिन है, जब मैं सोचा टाइम वेस्ट नहीं करना, तो मुझे वो लड़की से भी बात करना था. तो लड़की भी आई थी, बात किया उनसे. बात करने के बाद वो भी अग्री हो गया,
सो अगला दिन दोनों को मिलाया, मैंने बात किया। अगेन मेरा प्रोग्राम एडवाइस और लेक्चर नहीं है, उनका दिमाग से वो जो अनवांटेड थिंग्स है उसको दूर करना, उसको प्रोग्राम करना। 10 मिनट में किया। 10 मिनट में करने के बाद आंख बंद, मैंने बोला आंख बंद करो, और प्रोग्राम किया और बोला आंख खोलो। जैसे वो आंख खोला, दोनों आई मीन हस्बैंड और वाइफ दोनों मतलब अपने आप को सॉरी बोलने लगा, और दे स्टार्टेड क्राइंग, इनफैक्ट लिटरली रोने लगा। एंड मैंने बोला ओके टेक योर टाइम, अब 30 मिनट के बाद मैं आपसे मिलूंगा करके। आई जस्ट लेफ्ट माई रूम। 30 मिनट के बाद आया, मैंने पूछा क्या हुआ। They said that we have taken the case back. I mean lawyers से बात किया, we have taken the case back and we are very happy that we are getting united. So I was very happy. Next case है, एक औरत मेरे पास आई थी। वो बोले कि मेरा जो मदर इन लॉ है उनने मुझे और मेरे दोनों बेटियों को घर से भगा दिया, और बोले कि मेरा हस्बैंड को एक दूसरा शादी करेगी। तो मैंने आपका प्रोग्राम देखा हूँ, मैंने आपका वीडियोस देखा हूँ, आपको जो वेबसाइट देखा, तो मैंने सोचा आप मुझे हेल्प कर सकते हैं। तो मैंने बोला ठीक है मैं करूँगा करके मैं उनको प्रोग्राम किया। मतलब मैं वो उनको मदर इन लॉ से बात नहीं किया, उनका हस्बैंड से बात नहीं किया, मैं इनको प्रोग्राम किया। ओके, तो इनको प्रोग्राम करने के बाद 1 महीने के बाद वो सेम लेडी औरत मुझे फ़ोन किया और पूछा कि सर आपको याद है क्या मेरा। बोला या आई कैन रिमेंबर यू, जस्ट गो हेड। तो वो बोली लगी कि अगर आज मेरा मदर इन लॉ और मेरा मदर इन लॉ और मेरा मदर है, तो उनमें से किसको प्यार कर देगा पूछेगा तो इट विल बी माई मदर इन लॉ, क्योंकि मेरा मदर इन लॉ और मेरा रिलेशनशिप जो बहुत स्ट्रांग है। एंड मैं अभी मेरा मदर इन लॉ के साथ हूँ, मेरा हस्बैंड के साथ हूँ, एंड एवरीथिंग इज कम्प्लीटली चेंज्ड, वेरी हैप्पी। एंड तीसरा केस है, एक कपल मतलब जस्ट शादी होते हुए जस्ट 1 महीने भी नहीं हुआ, उसी के बीच में ब्रेकअप के लिए प्लान कर रहे थे। तो उस समय उनका जो गर्ल साइड से मतलब जो लड़की के साइड से उनका मम्मी फ़ोन किया, मुझे बोला कि ऐसे हो रहा है मेरा बेटी के साथ एंड आप कुछ कर सकते हैं क्या। तो मैंने बोला बेटी से बात किया, उनको प्रोग्राम किया, और 1 ही महीने के अंदर दे गॉट यूनाइटेड एंड वो हनीमून पे भी गए। तो ये क्या बोल रहा हूँ ना, एक ही मेन थिंग इज दूसरा आदमी को चेंज करने की जरूरत नहीं है। हमको खुद को चेंज करने से मतलब जो एनर्जी लेवल हम जो बोलते हैं, तो उसको चेंज करने से आपका सराउंडिंग का जो भी आदमी है वो ऑटोमेटिकली चेंज होता है। एंड दिस इज बीन प्रूवन फॉर मोर देन 10 ईयर, 10 साल से मैं कर रहा हूँ। एंड गॉड्स ग्रेस, नो रिजेक्टेड केस, नो रिपीट केस, एंड बहुत से सक्सेस में दिखा है। सो व्हाई आई एम ट्राइंग टू शेयर दिस, बिकॉज आजकल क्या होता है कि हम कुछ वेस्टर्न कल्चर के पीछे भागते हैं और बोलते हैं आई मीन ऐसे मीडिया में वेरी प्राउड भी अब मैं बहुत लोगों को इंटरव्यू देखा हूँ, मैं आई एम अ सिंगल मॉम, आई एम अ सिंगल पेरेंट, उसमें भी बहुत गर्व से बोलता है। But they forget that actually, they're selfish. उनके पीछे मतलब उनका किड्स का फ्यूचर कैसे रहेगा वो सोचते भी नहीं। You don't have any right to do that because you'll be there. I mean मम्मी रहेगा या पापा रहेगा, but they are missing that love either of the mother or the father. So वो बहुत important है and we don't have any right to do that. ठीक है, because आजकल वेस्टर्न कल्चर क्या होता है, वेस्टर्न कल्चर आर फॉलोइंग आर कल्चर, हमारा इंडियन कल्चर फॉलो कर रहे हैं, बोलता है आपका जो बॉन्ड है बहुत अच्छा लगता है, सो वी वांट टू गो विद दैट। बट इधर क्या होता है, एक शादी हुआ ओके, नहीं हुआ अच्छा नहीं हो रहा ओके, गो फॉर सेकंड मैरिज, गो फॉर थर्ड मैरिज, आई एम सॉरी, आई डेड अगेंस्ट ऑल दैट, मैं सख्त नफरत करता हूँ उसको। एंड अगेन वो गे मैरिज ओके, और होमोसेक्सुअलिटी और लिविंग इन रिलेशनशिप, आई एम सॉरी, आई एम डेड अगेंस्ट ऑल दिस ओके, बिकॉज दिस इज नॉट ऑफ द नेचर, ये नेचर के अगेंस्ट पे, and anything against nature, it will have its own side effects, it will have its own effects also. Okay, again my personal views. Again अगर आपको पता है कि किसी का प्रॉब्लम, किसी का लाइफ में प्रॉब्लम चल रहा है, as I keep saying, आप दुनिया में किसी भी कोने में रही है, you can reach out me, my numbers are here and I'll be there to help you. And ये प्रोग्राम just 2 घंटे का है and it can be completely done in online. And अगर आप मेरा वीडियोस पहली बार देख रहे थे, मेरा वीडियोस रेगुलरली देखना यूट्यूब पे, एंड बगल वाला बेल सिंबल पे क्लिक कर लीजिए सो दैट आपको कांस्टेंट अपडेट मिलेगा। एंड मेरा पुराना वीडियोस, बहुत सारे वीडियोस यूट्यूब में ऑलरेडी अवेलेबल है, उसको क्लिक कर लीजिए, उसको चेक कर लीजिए, क्योंकि आपको बहुत सारे आइडियाज मिलेगा माइंड पावर के बारे में, क्या कहां तक हम जा सकते हैं। बिकॉज मेरा सेइंग इज एवरीथिंग इज एनर्जी, ओके, एनर्जी चेंज करने से आई कैन चेंज एवरीथिंग इन माई लाइफ। सो दिस इज व्हाट माई प्रोग्राम इज। एंड अगेन अगर आप फेसबुक लाइव में पहली बार आ रहे हो तो मेरा फेसबुक प्रोग्राम रेगुलरली आना, एंड ये वीडियोस बहुत लोगों को शेयर करना, क्योंकि मैं बार बार बोल रहा हूँ कि ये वीडियो से किसी का लाइफ चेंज कर सकता है, दिस कैन हेल्प समबडी ओके। अगेन
Wilfred Stanley signing off from Rapid Mind Power. Bye. Thank you. Have a great day.